नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश यादव आप सभी का अपने YouTube चैनल कैमूर एंड उमंग पिगरी फार्म में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों और किसान भाइयों, हम YouTube की हेल्प से आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो आज मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ, तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों और किसान भाइयों, ये वीडियो मेडिसिन के ऊपर है। जो हम पिग फार्मिंग में मेडिसिन यूज़ करते हैं, बेसिक मेडिसिन यूज़ करते हैं, उसके बारे में है।